फातिमा जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने इस शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया है जी। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं बिना समय को गवाए हुए। फातिमा जी, जिंदगी एक लहर थी फिर आप साहिल हुए, कि जिंदगी एक लहर थी फातिमा जी फिर आप साहिल हुए। न जाने कैसे हम आपके काबिल हुए, हम आपके काबिल हुए। न भूल पाएंगे कभी हम उस हंसी पल को फातिमा जी, कि ना भूल पाएंगे हम उस हंसी पल को जब आप हमारी ज़िंदगी में शामिल हुए, जब आप फातिमा जी हमारी ज़िंदगी में शामिल